Hey guys, good morning. My name is Azad Shukla and welcome back to my YouTube channel. And लगभग मैं बहुत टाइम के बाद ब्लॉग कर रहा हूँ. कुछ आइडिया नहीं कितना टाइम हो गया, मिनिमम 6-7 महीने हो गए रहेंगे मेरे को ब्लॉग किए हुए. एंड अभी आज मैं जा रहा हूँ मालशेज घाट और ये मेरे पीछे मेरे फ्रेंड लोग हैं जो कि अभी हम लोग रुके फ़ोटो शूट के लिए. एंड कहाँ पे रुके कुछ आइडिया नहीं क्योंकि यहाँ पे नेटवर्क ना होने के कारण लोकेशन चेक नहीं कर पा रहे हैं. और जो कहीं भी रुके हैं जो कि जंगल एरिया है पूरा, पीछे देख सकते हो. एंड हम लोग यहाँ पे रुक के थोड़ा फ़ोटो शूट कर रहे हैं, 1-2 फ़ोटो लेंगे फिर यहाँ से निकलेंगे मालशेज घाट के लिए. और जो भी जैसा भी रहेगा वीडियो में हम आपको दिखा देंगे. मालशेज घाट चलते हैं, वहाँ पे बाकी बातें करते हैं. चलिए मिलते हैं. चल क्या बोला तू? क्या बोला? मैं चाची के पास जा रहा है. अर्जुन चाची के पास जा रहा मार्केट पे. हम लोग को तो नहीं रहे. अर्जुन कहने दो, अर्जुन कहने दो. रुका, मैं निकल के लगा. मेरे को रुका, मैं बोला रुक साइड में लगा. मैं को दूसरे पकड़ने में आ गया. आशीष को रोक लिया लग रहा है. आशीष छूटी है लेकिन इसमें आगे चला गया. निकल. वो बोलेगा मैं हॉस्पिटल में चालू है, उसको छोड़ेगा. ये आशीष के उसको कॉल कर. वो सिंगल सीट वाला का छोड़ रहा लग रहा है, डबल है उसको ले रहा है साइड में. हाँ मैं पहली बार गया था, ध्यान नहीं था उसके ऊपर. जब ये मैं बोला अरे पुलिस, मैं ऐसा डाल लगा था, पूरा गाड़ी ऐसा घुमा दिया था ऐसा करके. वो चला, चल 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 चला. हाँ बिना चल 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 चल.
फाइनली अभी मालशेज घाट पहुंच चुके हैं हम लोग एंड अभी सिर्फ हम लोग को पार्किंग देखना है, पार्किंग कहाँ मिल सकती है। पार्किंग करने के बाद आपको यहाँ का व्यू दिखाता हूँ। तो ऐसा यहाँ का व्यू जब 2019 में मैं आया था 2 साल पहले, तो इतना जो क्राउड था यहाँ का बहुत ज़्यादा था, और इस टाइम पे जो क्राउड है वो बहुत कम है, क्योंकि लॉकडाउन होने के कारण, कोविड का माहौल होने के कारण इतनी पब्लिक आ नहीं रही, और पुलिस चेकिंग हो रहा है यहाँ पे आने के लिए भी। तो पुलिस वाले लोग भी यहाँ पे किसी को आने नहीं दे रहे हैं। तो देखते हैं कैसा व्यू है, अंदर जा मिलता है कि नहीं, अंदर जाने के लिए, अंदर पॉइंट तक जाने के लिए मिलता है कि नहीं। किसी को आगे जाने नहीं दिया, जैसे आप देख सकते हो। तो मेरे फ्रेंड्स लोग अभी अंदर गए थे, उनको भी बाहर निकाल दिया। मेरे फ्रेंड्स लोग अभी थोड़ा नीचे तक गए थे देखने के लिए व्यू, तो उनको भी ऊपर भेज दिया कि नीचे अलाउड नहीं है, ऊपर से आपको जो देखना देखो। और ज़्यादा गर्दी भी नहीं होने दे रहे, क्राउड मतलब ज़्यादा पब्लिक को जमा भी नहीं होने दे रहे एक जगह पे, और फटाफट रुका रहे और फटाफट जाने के लिए बोल रहे हैं यहाँ पे। हमको भी बोला है कि 5 मिनट ज़्यादा यहाँ पे रुको मत। ये यहाँ का पूरा व्यू है, आप देख सकते हो। फर्स्ट टाइम मैं 2019 में आया था यहाँ पे, और इस बार अब भी आ रहा हूँ 2021 में। तो मतलब उस टाइम पे जो फील था और इस टाइम का फील दोनों अलग अलग है। उस टाइम में मैंने फील किया था कि मालशेज घाट का व्यू पूरा एकदम, और उस टाइम पे मैं बारिश के सीज़न में आया था, और इस टाइम में बारिश के सीज़न में आया हूँ। बट अभी उतना मज़ा नहीं आ रहा है, और अच्छा भी नहीं लग रहा है, पब्लिक नहीं है, कोई नहीं है, तो अच्छा भी नहीं लग रहा है, इतना मज़ा नहीं आ रहा है। तो भी ठीक है, इतना भी मतलब नहीं बोल सकते। इतने दिनों से घर पे बैठे थे, और एक छोटा सा शॉर्ट राइड करना था दोस्तों के साथ, तो हमने बोला कि चलो मालशेज घूम के आते हैं। तो यही है यहाँ का व्यू। अभी यहाँ से हम निकल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा रुकने के लिए हम लोग को दे नहीं रहे हैं। यहाँ से निकलते हैं अभी यहाँ से। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। 1000 होने वाले सब्सक्राइबर मेरे, तो अगर आप सपोर्ट करेंगे तो जल्द से जल्द 1000 भी कंप्लीट हो जाएंगे, 1000 कंप्लीट हो जाएगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए चैनल को, और थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलती है किसी नेक्स्ट वीडियो में, किसी नए ब्लॉग पे। तब तक के लिए बाय, सी यू।